हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी का मेरे चैनल पे स्वागत है। देखिए गाइस, ये डिजाइन वाला ब्लाउज का स्टिचिंग करना है। इसकी स्टिचिंग कैसी करनी है कि लाइनिंग के साथ उसको अटैच करेंगे। दूसरा मेन फैब्रिक लगा मैं ये अंदर से ये बकरम लगे सो है ऑलरेडी इसमें। अब इसको स्टिचिंग कैसे करना है इसमें वीडियो में दिखाऊंगी। फुल वॉच करना गाइस और सब्सक्राइब कर देना। गाइस, इसको साड़ी मैचिंग का पाइपिंग दे रही हूँ मैं इसके। चलो गाइस।